दोस्तों, कहीं आप तो नहीं है परेशान नींद में खर्राटे लेने से। दोस्तों, आज के भाग दौड़ भरी ज़िंदगी में आदमी पूरे दिन थक हार कर जब रात को घर पे आता है तो रिलैक्स होकर सोना चाहता है। मगर आप या आपके परिवार में कोई व्यक्ति अगर नींद में खर्राटे लेता है तो घर का कोई ना कोई सदस्य परेशान होता है। कहीं वो व्यक्ति आप तो नहीं जो नींद में खर्राटे लेते हैं। तो आइए दोस्तों, हम जानते हैं नींद में खर्राटे लेने से छुटकारा कैसे पाएँ। दोस्तों, 50 से 100 ग्राम सरसों का तेल या तिल का तेल लें, उसमें 2 से 3 गिरी लहसुन डालें और उसको अच्छी तरह पका लें। पकने के बाद जब ठंडा हो जाए तो उसको रात को सोते वक्त 2-2 से 3-3 बूंद दोनों नाक में डालें और करवट होकर लेट जाएं और करवट होकर ही लेटें। अगर आपका वज़न ज़्यादा हो तो वज़न को बैलेंस करें, आपको 101% खर्राटे से छुटकारा मिलेगा।